आदिवासी इसे लेटो मांडी कहते हैं। ये सोहराई के अवसर पर बनाया जाने वाला एक लोकप्रिय पकवान है। ऐसे तो गांव में इसे बेहद ही साधारण तरीके से बनाया जाता है, मगर हमने खुद से इसमें कुछ मसाले मिलाए हैं। तो बने रहिए वीडियो में और बताएं आपके यहाँ इसकी रेसिपी क्या है और आप इसे क्या कहते हैं।